साहिब जियो गुर के सिख जे सिदक कमावे तिन परवाहे न सब किश पावे। गुर के सिख जे सिदक कमावे वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। परम सन्मान योग सतगुरां दी साजी अते निवाजी गुरु प्यारी गुरु सवारी गुरु स्वरूप गुरु खालसा साध संगत जीओ बहुत ही वडभागे हो जो कि संध्या काल दे सजे हुए पावन पवित्र दरबार अंदर चवर छत्र तख्त दे मालक गुरता गद्दी पर विराजमान दसो ही पातशाहियां दे आत्मक स्वरूप जाहरा जहूर हाजरा हजूर सर्ब कला भरपूर धन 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 सतगुरु साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज साहिब जी दिया पावन पवित्र हाजरियां भर रहे हो। सजे हुए पावन पवित्र संध्या काल दे दीवाना अंदर अमृत रूप चल रही लड़ीवार गुर इतिहास दी पावन कथा विचार दा समा है। संकल्पां विकल्पां दे ताई प्रश्न करदे होया पावन पवित्र कल्याणकारी सतगुरां दा इतिहास गुरु जस सरवण कर लाह प्राप्त करना करिए जी। सो कल दे दीवाना अंदर आप गुरसिख संगतां प्रसंग सरवण कीता मीरी पीरी दे मालक धन सतगुरु श्री गुरु हरगोबिंद साहिब पातशाह सतगुरां ने जिस वेले कीरतपुर साहब नगरी अंदर अपने छोटे पोतर धन गुरु श्री गुरु हर राय साहिब महाराज साहिब जी दे ताई गुरता दा सिंघासन बख्श दिता तां समूह संगत दे विच बहुत जस होया सतगुरां दी बहुत कीर्ति होई ते संगतां दर्शन करके गुरु हर राय साहिब जी दे कृत कृत होईयां। हुण इह पता जिस वेले घरे मातावां नूं लगा है माता मरवाही जी माता नानकी जी ते तिन्हां दे मन दे विच बड़ा क्षोभ उठिया कि पुत्रां दे हुंदिआं पुत्रियां नूं वडिआया सतगुरां ने। जिस वेले सतगुरु जी महलां विच आ के बैठे है ते एकांत जान माता मरवाही जी स्वामी सतगुरु हरगोबिंद साहिब पातशाह जी दी हजूरी विच जा के ते अपनी हिरदे दी जिहड़ी वेदना बयान करदे होया कहन लगी स्वामी आप जी ने पुत्रां दे हुंदिआं पोतरियां नूं वडिआया तुहाडा पुत्र सूरजमल सब तरां नाल लायक है योग है ते उसनूं तुसां ने गुरता दा सिंघासन क्यों नहीं बख्शिआ जदकि उहदे विच किसी प्रकार दा औगण नहीं हमेशा तुहाडी आग्या मनदा रहा। तुसां हुण पोतरे नूं वडिआ दित्ता है
ਤੇ ਪੋਤਰੇ ਦਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਚਾਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਰੀਕ ਪੁਣਾ ਹੀ ਬਣ ਜਾਵੇਗਣ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਸੂਰਜ ਮਲਾਦ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣਾ ਨਿਰਵਾਹ ਕਰਨਗੇ, ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੀ ਗੁਜ਼ਰ ਕਰਨਗੇ। ਮਾਤਾ ਜੀ ਆਪਣੀ ਹਿਰਦੇ ਦੀ ਵੇਦਨਾ ਸਵਾਮੀ ਗੁਰਾਂ ਅੱਗੋਂ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਅਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਇਹ ਪ੍ਰਸੰਗ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਦੀਵਾਨਾਂ ਅੰਦਰ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ, ਅੱਗੋਂ ਜਿਵੇਂ ਕਥਾ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਕਲਿਆਣਕਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ, ਗੁਰੂ ਜਸ ਸਰਵਣ ਕਰ ਲਾਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਕਰੀਏ ਜੀ। ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ, ਗੁਰ ਕੇ ਸਿੱਖ ਜੇ ਸਿਦਕ ਕਮਾਵੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਹੇ ਸੁਭਦਰੇ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟੇ, ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਸਿਦਕ ਨੂੰ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿਦਕ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੱਖੀ ਨੂੰ ਕਮਾਇਆ। ਤਿੰਨ ਪਰ ਵਾਹੇ ਨਾ ਸਭ ਕਿਛ ਪਾਵੇ। ਉਹਨਾਂ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਦੋਹੇ ਲੋਕਨ ਕੇ ਸੁਖ ਕੋ ਲੇਤਾ। ਸਿਦਕੀ ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਦੋ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸੁਖ, ਦੋਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਆਨੰਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਕਮੀ ਨਾ ਕੋਈ ਰਹਿ ਨਿਕੇਤ। ਸਿਦਕੀ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਿਕੇਤ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ। ਇਹੋ ਗੁਰ ਕੇ ਸੋਤ ਸਭ ਕਿਛ ਲਾਇਕ। ਇਹ ਤਾਂ ਭਾਵ ਬਾਬਾ ਸੂਰਜ ਮਲਾਦ, ਇਹ ਤਾਂ ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਸੁਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਸੁਭਦਰੇ ਤਾਂ ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਸੁਪੁੱਤਰ ਹੈ ਤੇ ਸਭ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਇਕ ਆ, ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਫਰਜੰਦ ਹੈ। ਸਕਲ ਸੰਗਤਾਂ ਚਰਨ ਮਨਾਇਕ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਸੰਗਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣਗੀਆਂ, ਭਾਵ ਪੂਜਣਗੀਆਂ, ਪੂਜਦੀਆਂ ਤੇ ਪੂਜਣਗੀਆਂ। ਇਨਕੋ ਕਹਾਂ ਰਹਿ ਪਰਵਾਹ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਫਰਜੰਦ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗੀ, ਭਾਵ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਤਰੁਟੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਵੇਗੀ। ਸਰਬ ਪਦਾਰਥ ਹੋਇ ਕਰਮ ਹੋ। ਸਾਰੇ ਪਦਾਰਥ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗੀ। ਗੁਰ ਤਾ ਕੀ ਦੀਰਘ ਵਡਿਆਈ। ਪਰੰਤੂ ਹੇ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੇ ਸੁਭਦਰੇ, ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਤਾ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਹੈ ਨਾ, ਗੁਰਤਾ ਦਾ ਤਖਤ ਹੈ, ਗੁਰਤਾ ਦਾ ਸਿੰਘਾਸਨ ਹੈ। ਸੋ ਪ੍ਰਭ ਕੇ ਕਰ ਹੈ ਸੁਦਾਈ। ਇਹ ਵਡਿਆਈ ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਪ੍ਰਭੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਕਰ ਕਵਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਇਹ ਵਡਿਆਈ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ। ਜੋ ਲਾਇਕ ਸੋਈ ਇਸ ਪਾਵਾ। ਇਸ ਵਡਿਆਈ ਨੂੰ ਜੋ ਲਾਇਕ ਹੈ, ਯੋਗ ਹੈ, ਅਧਿਕਾਰੀ ਹੈ, ਉਹੀ ਪਾ ਸਕਦਾ। ਤਖਤ ਬਹਿ ਤਖਤ ਹੈ ਕੀ ਲਾਇਕ, ਜਿਹੜਾ ਲਾਇਕ ਯੋਗ ਹੈ, ਧੁਰ ਦਰਗਾਹ ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਉਸੇ ਨੀ ਆਸਣ ਤੇ ਸਜਣਾ। ਨਹਿ ਉਪਾਏ ਤੇ ਕਿਮ ਬਣਿਆਵਾ। ਕਿਸੇ ਉਪਾ ਯਤਨ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਸੀਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਆਸਣ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋਣੀ ਕਿਵੇਂ ਕਰਕੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਆ ਸਕਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗੁਰਤਾ ਦਾ ਤਖਤ ਤੁਰ ਦਰਗਾਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ। ਸੁਤ ਪੌਤਰੇ ਆਦਿਕ ਪ੍ਰੇ ਜੋਏ। ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਪੋਤਰੇ
प्रिय प्यारे अपने जेड़े है नहीं समर्थ लेबे कोई भी गुरता तख्त लैन विच सक्षम नहीं है चाहे पुत्र है जां पोत्र है ये जतन दे नाल किसी उपराले दे नाल जां किसी जुगती दे नाल चाहे पुत्र ते पावे गुरु पोत्रा होवे ओ गुरता दा तख्त नहीं ले सकदा प्रथम गुरन को चितवै नाही वेख श्रेष्ठ पहले पहले सतगुरां नूं तू क्यों चितवदी नहीं है क्यों नहीं याद कर दी विचार दी सकल कुटुंब हुत तिन पाही पहले गुरु धन गुरु नानक देव जी पातशाह सतगुरां दे कोल सी ना सारा कुटुंब परिवार करतारपुर साहिब नगरी देखियो उचित दास को दई तां उचित योग जान के ए गुरता गद्दी अपने दास सेवक पाही ले जी नूं दित्ती अपने पुत्र बाबा श्री चंद बाबा लक्ष्मी दास आदिकां नूं ए आसन नहीं दिता ए आसन ते अपने सेवक भाई लहणा जी नूं बिठाया प्रे संबंधी किन्हो न लई प्यारे संबंधियां विचों किसे नूं भी ए आसन प्राप्त नहीं हो सकिया सुन मरवाही रिस उर भारी सुन के माता मरवाही जी दे हृदय अंदर बड़ा रेस है गुस्सा है कि मेरा पुत्र जेड़ा है सब तरह नाल लायक सी किंतु उन्होंने गुरता दा तख्त स्वामी ने नहीं दिता करह बारता टारन वारी माता जी कह लगे तुसी मैनू टालन वालियां गल्लां कर दे ओ यम को तान त्यागन का समय ते मन विच विचार रहे माता जी कि इन्हां दे तन त्यागन दा समा निकट है ताई गुरता दा तख्त दिता है क्योंकि इन्हां दे शरीर नूं त्यागन दा समा नेड़े है पाशे कौन मान है हमें ते इन्हां तो मगरों स्वामी गुरु हरगोबिंद साहिब जी तो मगरों सानू किन्ने मानना है भाव सानू किन्ने मनना है ते किन्ने सानू जानना है बात पर ही हमर भरवासा मेरा भरोसा ते पति ते ही सी इन ते भी अब भए निराशा पति दे स्वामी गुरु हरगोबिंद साहिब जी वालों भी मैं निराश हो गई हां बात के जीवत वहर सिधाऊं इस वास्ते यही गल श्रेष्ठ होवेगी कि पति दे जिउंदिया ही मैं ये स्थान छड़ के ये घर छड़ के गुरां दा स्थान छड़ के मैं बाहर दूर किधरे चली जावा कै अब बसता इनों ते पाऊं जां फिर इन्हां कोलों वस्तुआं बख्शिशां जिहड़ियां ओ प्राप्त करां इम विचार चित मह उपजाई ए विचार मन विच उपजीए माता जी दे गुरु निकट ते उठ कर आई स्वामी सतगुरां दे कोलों उठ के माता मरवाही जी आ गए निज घर मह सब त्यारी कीन अपने घर विच आ के चाले दी सारी त्यारी माता जी ने कीती है सूरज मल बुलाए ढिगलीन ते बाबा सूरज मल जी जेड़े है उन्हां नूं कोल बुला लिया माता मरवाही जी दे पुत्र बाबा सूरज मल जी उन्हां नूं सद लिया सुनहो पुत्र अब क्या हम काजू माता जी कहन लगे पुत्र वेख अपना इत्थे हुण की काम है करे निराश गुरु महाराजू सतगुरु महाराज ने आपां नूं सब तरह नाल
निराश कर दिता है। इनको तन जब लग थिर इन्हों का तन शरीर जदों तक जगत विच स्थिर भाव जितना चिर ये तन करके संसार विच हन तब ला इहां रहन हम लह तदों तक ही साडा इत्थे रहना बन सकदा तदों तक ही असी इत्थे रह सकदे हां कौन हर राय मालकी लीन इन्हों तो मगरों तेरे भतीजे ने पुत्र सूरजमाला तेरे भतीजे ने भाव कि सतगुरों के पुत्र गुरु हर राय साहब जी ने सारी मालकी लै ली है हुण गुरु घर की जितनी भी संपत्ति है वैभव है विभूति है ਉਹ ਸਾਰੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਗੁਰੂ ਹਰਿ ਰਾਇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਹੈ ਕਿਮ ਕੁਛ ਦੇ ਸ਼ਰੀਕਾ ਚੀਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਕਿਮ ਕੁਛ ਦੇ ਗੁਰੂ ਹਰਿ ਰਾਇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਕੁਝ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸ਼ਰੀਕ ਪੁਣਾ ਰੱਖਣਗੇ ਵੱਡੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਪੁਰ ਕਰਤਾਰ ਵੱਡੇ ਪੋਤਰੇ ਨੇ ਜੋ ਬਾਬਾ ਗੁਰਦਿੱਤਾ ਜੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਸਪੁੱਤਰ ਹੈ ਬਾਬਾ ਧੀਰਮਲ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਨਗਰ ਨੂੰ ਸਾਂਭ ਲਿਆ ਛਲ ਕਰ ਲੀਨੋ ਸਰਬ ਸੰਭਾਰ ਛਲ ਕਰਕੇ ਸਾਰਾ ਹੀ ਸੰਭਾਲ ਲਿਆ ਨਗਰ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਤਹਾਂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਰੱਖਿਓ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬੀੜ ਵੀ ਉੱਥੇ ਰੱਖ ਲਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਪਿਤਾਮੇ ਕੋ ਢਿਗ ਕਾਂਖਿਓ ਤੇ ਪਿਤਾਮਾ ਆਪਣੇ ਦਾਦੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਉਣ ਦੀ ਇੱਛਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਧੀਰਮਲ ਨੇ ਤੁਮ ਨਿਤ ਨਿਕਟ ਰਹੇ ਕਿਆ ਪਾਓ ਸੋ ਇੱਧਰ ਗੁਰਤਾ ਤੇ ਸਾਰੀ ਵਡਿਆਈ ਸਾਰੀ ਵੈਭਵ ਸੰਪੱਤੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਛੋਟੇ ਪੋਤਰੇ ਬਣ ਗਏ ਹੈ ਉੱਧਰ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਨਗਰੀ ਵੱਡੇ ਪੋਤਰੇ ਨੇ ਸਾਰੀ ਮਲਕੀਅਤ ਸਾਂਭ ਲਈ ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਇੰਨੀ ਚਿਰ ਤੋਂ ਭਾਵ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕਮਾਈ ਹੈ ਤੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਕੀ ਖੱਟਿਆ ਹੈ ਯਾਂ ਤੇ ਅਬੈ ਰਹਿਣ ਨਹਿ ਪਾਊ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਪਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਚੱਲ ਹੋ ਜੀਵ ਕਾ ਕੁਛ ਕਿਤ ਕਰੀਏ ਚੱਲ ਇੱਥੋਂ ਚੱਲੀਏ ਆਪਾਂ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਉਪਜੀਵਕਾ ਚਲਾਵਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਆਸ ਨਾ ਉਰ ਕੁਛ ਧਰੀਏ ਇੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਆਸ ਰੱਖੀਏ ਨਾ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪਿਤਾ ਨੇ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਭਤੀਜਿਆਂ ਨੇ ਕੀ ਦੇਣਾ ਉਹ ਤੀਰਖਾ ਹੀ ਕਰਨਗੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਆਦਿਕ ਸੁਤ ਕੋ ਸਮਝਾਇਓ ਇੱਥੇ ਆਦਿ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਬਾਬਾ ਸੂਰਜਮਲ ਜੀ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਤੇ ਚੱਲਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਉੱਠ ਚੱਲ ਬੋ ਚਿਤ ਮਹਿਨ ਤਬ ਪਾਇਓ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦਾ ਆਦੇਸ਼ ਪਾ ਕੇ ਆਗਿਆ ਪਾ ਕੇ ਬਾਬਾ ਸੂਰਜਮਲ ਜੀ ਵੀ ਉੱਠ ਕੇ ਚੱਲ ਪਏ ਵਸਤ ਸਕਟ ਪਰ ਸਭ ਲਦਵਾਈ ਸਾਰੀਆਂ ਵਸਤੂਆਂ ਗੱਡਿਆਂ ਤੇ ਲੱਦ ਲੀਆਂ ਹਮ ਨਹਿ ਬਸ ਹੈ ਸਭਨ ਸੁਣਾਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਰਵਾਂਗੇ ਮਾਤਾ ਮਰਵਾਈ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਨਿਜ ਸਯੰਦਨ ਜੁਰਵਾਏ ਮੰਗਾਇਓ ਆਪਣਾ ਸਯੰਦਨ ਉਹਦੇ ਅੱਗੋਂ ਘੋੜੇ ਜੁੜਵਾਏ ਆ ਤੇ ਮੰਗਵਾਇਆ ਚਪਲ ਤੁਰੰਗ ਪੁੱਤਰ ਹਿਤ ਆਇਓ ਚੰਚਲ ਘੋੜਾ ਬਾਬਾ ਸੂਰਜਮਲ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਸੇਵਕਾਂ ਲਿਆਂਦਾ ਦਾਸੀ ਬਹਿਲ ਬਿਖੈ ਚੜਵਾਏ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾਸੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਾਸਗਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਲ ਗੱਡੀਆਂ ਤੇ ਨਾਲ ਚੜਾਇਆ ਸਭ ਸਮਾਜ ਨਿਜ ਸੰਗ ਲਵਾਏ ਸਾਰਾ ਸਮਾਜ ਭਾਵ ਜਿਤਨਾ ਸਾਜੋ ਸਮਾਨ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲਿਆ ਨਿਕਸੇ ਕੀਰਤਪੁਰ ਕੋ ਸ਼ੋਰ ਕੀਰਤਪੁਰ ਨਗਰੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ ਦੌਰੇ ਦਾਸ ਗਏ ਗੁਰ ਔਰ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਾਬਾ ਸੂਰਜਮਲ ਜੀ ਸੰਯੁਗਤ ਤੇ ਦਾਸ ਦਾਸੀਆਂ ਤੇ ਅਨਯ
अपने साजो समान संयुगत जिस वेले चाला वेखिया है ते दास दौड़ के गुरु हरगोबिंद साहब जी दे कोल गए। निकट होए अरदास उचारी ते कोल होके अरदास कीती है सतगुरां दे अगों बिना कीती है। कर समात सूरज मल त्यारी हे स्वामी सतगुरु जी बाबा सूरज मल जी दी माता ने ते तैयारी कर ली है चाले दी। निकस गए पुर वहर निहारे उते नगरी तो बाहर भी निकल गए है वेखिए कि उते चाले पा गए है। वो जाने किस थान सिधारे कौन जान दे के किधर नु चले है किस स्थान ते जा रहे है। सुन गुर हर गोविंद तब कहियो सुन के धन गुरु हरगोबिंद साहिब पातशाह सतगुरु जी कहन लगे भाने साहिब को ढिग लहियो भाई भाना जी नू कोल वेखिया तां कहा गवन हो तूरन करहो बहोरन भाई भाना जी शीघ्रता नाल जाओ ते जाके अपनी माता नू मोड़ के लियाओ। समझावह अन्न कर मोरन समझा के उन्हां नू वापस मोड़ के लियाओ। सुनत गयो तत छिन तह भन गुरु आदेश पा के भाई भाना जी बड़ी शीघ्रता नाल गए है। रोक अगारी बाग बखान अगे जा के माता जी दा रथ रोके है ते हाथ जोड़ बिना कर दे है। सुनह मात जब लाग गुर तन है ए माता श्री जी सुनो जदों तक धन गुरु हरगोबिंद साहिब पातशाह सतगुरु जी इस संसार विच हन तुमरो गमन कहूं नह बन है माता जी आप जी दा किधरे भी जाना नहीं बनदा स्वामी सतगुरां नूं छड के जाना आप जी दा किधरे भी उचित नहीं अनुचित होवेगा जाना। एक बाग ते सब कुछ होए जिन्हां सतगुरां दे इक्को ही वचन दे नाल सब कुछ होना संभव है समरथ है। आस पत को सेवन शुभ जोए ऐसे पति देव गुरु हरगोबिंद साहिब जी दी सेवा करनी शुभ श्रेष्ठ उन्हां दी सेवा विच रहना उचित है किंतु ऐसे स्वामी गुरां नूं छड़ के चले जाना उचित नहीं है अजोग है। सूरज मल भी तिन सुत प्यारे ते बाबा सूरज मल जी भी गुरु हरगोबिंद साहिब जी नूं प्रिय है प्यारे है। सब किश दह रखे सुखारे सतगुरु जी हमेशा ही बाबा सूरज मल जी नूं सब कुछ देंदे है ते सुखालिया रखदे है सुखी रख प्रे बाकन को कहत हमेशा हमेशा ही प्यारे बचन बोल दे मिठे बचन बोल दे बाबा सूरज मल जी नाल। सतगुर करन करत विशेष विशेष करके सतगुरु जी बाबा सूरज मल जी ते कृपा कर दे है। तिन सो रूठन नह बन आवा तिना सतगुरां दे नाल रुसना माता जी नहीं बने आउंदा। भूत भविख जो सब लख पावें वो सतगुरु जी तिन्ना कालां नूं लखण वाले है। भूत काल विच की हो चुका है ते भविख विच की होण वाला है ते वर्तमान विच की हो रहा है सब कुछ जानदे सतगुरु जी त्रिकाल दर्शी है। अब है वसह परिवार के बीच ऐसे स्वामी दा परित्याग करना माता जी उचित नहीं होवेगा अजोग होवेगा ए लायक नहीं होवेगा। इस वास्ते आप जी
सतगुरों की हजूरी विच रहो जिन्ना चिर तन करके सतगुरु जी उन्ना चिर माता जी आप जी का किधरे जाना बनता ही नहीं है सो सतगुरों के कोल रहो क्यों मन तोह रिस मन बीच क्यों मन दे विच रिस गुस्सा मन रहे हो क्यों मन दे विच रुष टोए हो सोत की कुशला बंसा बिरतावन पुत्र दी कुशल सुख कल्याण स्वामी कोलो मंगो सतगुरां कोलो ते पुत्र दी बंस अगां वधे एह चित चाहो पात ते कर पावन चित दी चाना इच्छा दे नाल पति कोलो ये दाता प्राप्त करो पाव सतगुरां कोलो ये बख्शिशां लो कि पुत्र सूरजमल जी दी बंस वधे ये सब तरह दे नाल ही लायक जोग होवे सब के मन की जान है स्वामी सतगुरु जी ते सारियां दे मन दी जान दे है शपह नहीं कुछ अंतर जामी सतगुरां दे अगों को नहीं छुपदा नहीं है सतगुरु जी घट घट के अंतर की जान तंत्र जामी पुरख विधाता स्वरूप है सुन मरवाही बाको बखाना भाई भाना जी दे सनिमर बचन सुन के माता जी कहन लगे अब सूरज मल बैस महाना के भाई भाना जी हुण तां सूरज मल दी बैस उम्र भी वड्डी है चाहियत गुरता इस को लई सब तरह नाल आग्याकारी भी है लायक जोग है ते जद के जब तरह नाले जोग है तो फिर गुरता इन्हां नूं मिलनी चाहीदी सी ना गुरता सिंघासन ते तां बाबा सूरजमल जी बहने चाहीदे सी को अवगुण पेख नाहिं दई केड़ा अवगुण इन्हां विच वेखिया जिस करके गुरता तख्त इन्हां नूं नहीं दिता गया दयो प्रात बड के सुत टीका ते प्रात बड जिहड़ा बाबा सूरजमल जी दे वड्डे भराता जी है बाबा गुरदित्ता जी उन्हां दा जिहड़ा सुत पुत्तर है धन गुरु हर राय साहिब जी उन्हां नूं गुरता दा टिक्का दे दित्ता है पत पीछे वध जाए शरीका ते पति दे स्वामी गुरां तों पिछों तां भाई भाना जी तुसीं भी सियाणे हो परिवार विच शरीक पुणा वध जाएगा ना पुत्र अपनी मलकियत समझणगे ते गुरां दे पुत्र कित्थों खाणगे अंडाउणगे किम इह बसन देहि निज नेरे ये अपने नेड़े कोल किवें रहण देणगे अपने चाचियां नाल ते सपरदा ही करणगे ना ईरखा ही करणगे अब न प्रावत जो सुत मेरे जे हुण मेरे पुत्र नूं कुछ प्राप्त नहीं होया ते गां की होवेगा सुन ने शुभ बैन बखाने सुन के भाई भाना जी श्रेष्ठ बचन बोले ते कहन लगे बावह निकट के दूर पए आने ए माता जी भी चारों खां दूर जाके गुरां कोलों कुछ पालोगे के कोल रह के प्राप्त होवेगा माता जी दानशमंदता नाल विचारो कोल रहोगे ते सारियां बख्शिशां दूर चले जाओगे ते बख्शिश नहीं प्राप्त कर सकोगे रहो समीप करहु निज बिन कोल रह के अपनी बिना बेनती जिहड़ी है स्वामी गुरां अगों करो चित बांशत सब ही तब बन ते चित बांशत मन पौंदी गल सारी बन जावेगी इते आदक कह बहु समझाई इते आद बचन कह के भाई भाना जी ने माता जी नूं समझाया लियाए बहोर बिन बहुगाई बहुतियां बेनतियां करके ते बहोर के मोड़ के वापस लै आए भाई भाना जी माता जी नूं मरवाही निज सदन सिधारी माता मरवाही जी ते महिला नूं चले गए धरी वस्त ले ले पन सारी जिहड़ियां वस्तुआं गड्डियां रेहड़ियां ते लदियां सी उह सारियां फिर घर विच टिकाईयां सूरज मल को ले संग भाना
भाई भाना जी बाबा सूरजमल जी नू नाल लैके श्री हर गोविंद निकट पए हन। धन गुरु हरगोबिंद साहिब पातशाह गुरां दे कोल पहुंचे, पहुंचा बंदना कीन अगारी। पहुंच के गुरां दे अगो बंदना कीती, नमस्कार कीती, भाने सगरी बात उचारी। भाई भाना जी ने सारी गल जिहड़ी है ओह सतगुरां दे अगो कही। महाराज रावर के पाशा, महाराज हे सतगुरु जी आप जी तो पिछों पृथक जीव का यह सब बांश है। ये अपनी उपजीव का वखरी बांश दे चाहुंदे। माता मरवाई जी दे अंदर हृदय अंदर चिंता है कि मगरों सारी मलकियत गुरु हर राय साहिब जी दी होवेगी, ते ओ निर्वाह वास्ते कुछ देणगे जां नहीं देणगे, ईरखा करणगे जां किवें गुजर चलेगा। इस वास्ते ये अपने निर्वाह हेतु ये वखरी उपजीविका चाहुंदे है, ये वखरी उपजीविका हो जावे। निकट खरे सुत और निहारा, कोल खलोते बाबा सूरजमल जी वल सतगुरां वेखिया, श्री हर गोविंद बाक उचारा। धन गुरु हरगोबिंद साहिब जी कहन लगे, कहो सूरजमल क्या चित है। सतगुरु जी कहन लगे, पुत्र सूरजमल की ते चित दे विच की चल रहा है, की विचार की इच्छा है। गुरु बनन को मन में चाह, की मन विच चाहना है गुरु बनन दी, मन दे विच इच्छा है गुरता सिंघासन लैण दी। हाथ जोर थेरा समुख बखाना, बाबा सूरजमल जी ने पिता जी दे बचन सुने, तुरंत हाथ जोड़े सनमुख खलोते चरणा ते चुके ते कहन लगे, मैं ना मनोरथ मन इमठाना। पिता जी मेरे मन दा ऐसा कोई मनोरथ नहीं, कदे ऐसा संकल्प उठिया ही नहीं। इते माता जी दा आदेश होया सी चलिए, ते तुर पिया मैं, आप जी दा हुक्म आया ते आप जी दे चरणा विच आ गया। मेरे मन विच स्वामी गुरुदेव पिता जी कदाचित भी ना ऐसी इच्छा सी गुरु बनन दी, ते ना ऐसी कोई इच्छा खाश है। जे प्रसन्नता अपनी ठान हो, जे तुसी खुशी मेहर कृपा कर रहे हो, जे बख्शिश करनी चाहते हो, मुझको दोनों उचता जान हो, ये मैनू देन दे लायक समझ दे हो, कि ये लायक है नू कुछ दई है, जे देन दे योग समझ दे हो, ता सिखी अपनी मुझ दीजे, ता फिर कृपा करके ते अपनी सिखी दी दात मैनू बख्शिश करो। गुरता दी नहीं, गुरसिखी दी दात मेरी झोली पाओ। गुरता पार ना सहो लखी जा, लखना करो जा विचारे, मैं गुरता दा पार मैं नहीं सहार पावांगा, मैनू गुरसिखी दी दात दियो। सुनत प्रसन्न कृपा निध हो, सुन के गुरु हरगोबिंद साहिब जी बहुत खुश होए। सो प्रसन्न होए सत अवलोए, प्रसन्न हो के सतगुरों ने पुत्र वाले वेखिया, बाबा सूरज महाराज जी ने बहुत खुशियां कीतियां। साध साध तें सब किश लीना, सतगुरु जी कहन लगे, शाबाशे पुत्र सूरजमल, तू सब कुछ ही लै लिया, सब कुछ तेनू प्राप्त हो गया। गुरता आदिक जे वथ पीना, ये जड़ी पीन वड़ी वस्तु है, वड़ा तख्त है गुरता दा, सिखी के अधीन है सारी, ये सारा गुरता तख्त गुरु पदवी गुरसिखी दे अधीन है, गुरसिखा दे अधीन है ये पदवी। सो तू गुरसिखी दी दात मंग ली है सूरजमल, सब कुछ पा लिया,
कोई त्रुटि रही नहीं, कमी रही, बहुत ही खुशियां कीतियां सतगुरां। बदह बंसा बहुत हे अगारी, आने वाले समय विच सूरजमल दी बहुत बंस वधेगी। गुरता भी प्राप्त हो जा है, समय हुण ते गुरता भी प्राप्त हो जावेगी। अधिक बढ़ाई को तब पै है, अधिक वडियाइया तेनू प्राप्त होनगियां, तेरी वंश नू वडियां वडियाइया मिलनगियां। चला है पंथ मेरो जग भारी, जगत दे विच साडा भारी वड्डा जिहड़ा है पंथ चलेगा प्रचलित होवेगा। सो सब पूजा कर है तुम्हारी, समुचा पंथ तेरी तथा तेरी वंशावली दी संतान दी पूजा करया करेगा। किस वस्तु की कमी ना हो, वस्तु दी त्रुटि रवेगी नी, कमी रवेगी नी। आस निज बंस तोहे जग जोए, ऐसी अपनी बंश नू जगत विच जोए वेखी भाव बहुता जस फैलेगा। सिखी जाचन ते सब पाई, सिखी दी दात जाचने करके सब कुछ पा लिया। गुरसिखी दी दात मंगी है, गुरसिखी विच सब कुछ मिल गया। तोहे बंश की वदा है बड़ाई, तेरी बंश दी बहुत वड्डी वड्याई वधेगी। गुरु पिता के सुन कर बैन, पिता गुरु जी दे वचन सुने। बंदन कीन नीच कर नैन, नेत्र नीवे करके गुरु चरण ते शीस झुका के वंदना कीती, नमस्कार कीती। सकल बाक जननी संग कहे, सारे बचन जो पिता गुरु जी वालों खुशियां मिलियां, बख्शिशां मिलियां, रहमतां मिलियां, ये माता जी नू जाके जिस वेले सुनाए बाबा सूरजमल जी ने। सुन का शरेस उरहानी लहे, सुन के कुछ करिस गुस्सा शांत होया माता जी दा, ये जाने के मेरे पुत्र ते भी खुशियां कीती है स्वामी ने। निष्फल बाक ना इनके होए, मन विच विचारे है कि स्वामी सतगुरां दे बचन कदे निष्फल नहीं हुंदे। इहो विश्वास सदा मन पोए, इस विश्वास विच माता जी दा मन सदा ही पोए, भिजिया रहिंदा, मिलिया रहिंदा। दृढ़ विश्वास है कि जे बचन कर दिते है ते सतगुरां दे बचन अटल है। जे किया है कि वंशावली वधेगी, बेअंत बख्शिशां होणगियां, सिख सारा सिख जगत पूजा करेगा, ता अवश्य ही ऐसा ही होवेगा। ये निश्चय रख के मन दे विच माता जी ने ते रोस जिहड़ा गुस्सा है वो कुछ शांत किया। इस तरह सतगुरां कोलों बाबा सूरजमल जी ने गुरसिखी दे नाल सब बख्शिशां प्राप्त कर लिया। सो संत संगत कथा विचार की समाप्ति करते हाँ। तुश बुद्धि दासां दी सुभाविक ने प्रकार दियां गलतियां हो गई, साध संगत बख्शन योग है, कृपा करके बख्श लेना। धन गुरु हरगोबिंद साहब जी श्रेष्ठ मत देने वाले हैं, अगे वास्ते शुद्ध कथा विचार करने की बुद्धि बख्शन, सब ही संगतां दे लोग सुखी परलोक सुहेले करन। निष्फल बाक ना इनके होए, इहो विश्वास सदा मन पोए। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।